New Hope TV, your encounter with God. Let's turn our Bibles to the book of 2 Kings chapter 6 चलिए निकालते हैं इस समय दूसरे राजा के पुस्तक में उसका 6वां अध्याय and verse 24. के 24वें वचन में। Let's read from there. चलिए पढ़ते हैं वहां से। And it happened after this that Ben-Hadad, king of Syria, gathered all his army and went and besieged Samaria. देखिए वचन ऐसा कहता है, इसके बाद ऐसा हुआ सीरिया के राजा बेन-हदद ने अपनी समस्त सेना इकट्ठी करके सीरिया पर चढ़ाई कर दी और उसको घेर लिया। You see, this was the same king that had come against Samaria earlier, and Elisha had forgiven this guy, you know. और देखिए ये वही राजा है जो पहले आया था और एलीशा ने इस व्यक्ति को क्षमा कर दिया था। You see, the enemy is like a dog, you know. अब देखते हैं कि शत्रु जो है एक कुत्ता जैसा होता है। Yeah, he comes again and again. वो बार-बार आता So रहेगा। that's why the first thing is we cannot let ourselves lose our guard. We have to be prepared always. और देखिए हमें अपने आप को या फिर अपनी सुरक्षा को हमें गंवानी नहीं है, हमेशा Yes. हमें अपने आप को तैयार रखना है। Today the first prophetic key is that you need to be prepared. और देखिए आज सबसे पहली जो भविष्यवाणी की जो कुंजी है वो ये है कि आपको तैयार रहना है। You cannot let your guard down. और देखिए आप अपने हथियार वस्त्र जो होते हैं उन्हें यूं नहीं छोड़ सकते। Especially after a victory. और खास करके आपके विजय पा लेने के बाद, Especially after success. आपकी कामयाबी को पा लेने के बाद, Especially after that great testimony has come in your life, do not be lax, do not be relaxed. Keep up the same level of anointing in your life. और खास करके जब आपके जीवन का वो महान आश्चर्यकर्म आपको Yes. मिल जाता, महान विजय मिल जाती है, तो Yes. इसके बाद आपको संतुष्ट होकर नहीं रहना, आपको ढीले ढाले पड़ के नहीं रहना है, आपको अपने जीवन में उसी अभिषेक के स्तर को बनाए रखना चाहिए। Your prayer life, आपका प्रार्थना जीवन, your fasting, आपका उपवास का, your spiritual level should be red hot iron. और देखिए आपका आत्मिक Come on. स्तर जो है You're ये receiving. एकदम गर्मा गर्म रहना चाहिए। Praise the Lord. प्रभु स्तुति So हो। here we see that, you know, this is the second time that the king of Syria is coming against Samaria. और देखिए दूसरी बार हुआ कि जो सीरिया का राजा जो है वो सामरिया के खिलाफ में आया। Now this time, देखिए इस बार he does not attack the people. वो आकर सीधे लोगों पर हमला नहीं करता है He besieges Samaria. और देखिए वो सामरिया को घेराबंदी में डाल देता है। Yes, there's a difference between an attack and a siege. और देखिए ये फर्क है हमला करने में और घेराबंदी डालने में। Attack is like the enemy comes directly and starts moving, you know, destroying things. और हमले का मतलब ऐसा होता है कि शत्रु सीधा आकर आक्रमण करता है और चीजों को नाश तबाह करने लगता है। But when there is a siege against a person or a family or a city or a nation, लेकिन जब किसी व्यक्ति के या किसी परिवार के या किसी शहर या किसी राष्ट्र के खिलाफ में घेराबंदी कर दी जाती है, the siege is basically to weaken the people. और वो घेराबंदी का मुख्य उद्देश्य होता है कि लोगों को कमजोर बना दिया जाए। My point number 2, that was the battle strategy of the king of Syria to siege the city of Samaria and to weaken it. और देखिए हम देख सकते हैं यहाँ पर कि जो सीरिया का जो राजा था उसकी मुख्य रणनीति यही थी कि जो वहां के सामरिया के जो लोग हैं उनके चारों ओर घेराबंदी डाला जाए और फिर वहां के लोगों को एकदम कमजोर बना दिया जाए। Verse 25. और आगे पढ़ेंगे 25वां And there वचन। was a great famine in Samaria. फिर वचन में आगे लिखा है तब सामरिया में बड़ा अकाल पड़ा। Now please understand this. अब मेहरबानी करके समझिए This was not a natural famine. ये कोई स्वाभाविक अकाल नहीं था It was not the result of a drought or as if there was no rainfall or something like that. और ये इसका नतीजा नहीं था कि एकदम सूखा पड़ चुका था क्योंकि बारिश नहीं हुई थी। This was a man-made famine. लेकिन हम देखते हैं कि ये तो इंसानों के द्वारा बनाया हुआ अकाल था। Please write this down. Don't forget what I said. This is very prophetic. Receive this. और मेहरबानी करके इसे लिख लीजिएगा और भूलना नहीं जो पासवान जी कह रहे हैं, भविष्यवक्ता के तौर पर आपको बताया जा The रहा है। strategy of the enemy is to cut off the city from accessing the harvest. और देखिए शत्रु की मुख्य नीति इसमें यह थी कि शहर को जो है पूरी तरह से उसके स्रोत से काट दिया जाए ताकि उस तक फसल को न पहुंचाया जा You see, सके। in those days, most of the fields were outside the city walls. और देखिए उन दिनों में क्या होता था, ज्यादातर जो है फसल जो होते थे वो शहर के यानी नगर के फाटक के बाहर होते थे। Now, what happens is the enemy has encircled the city. That's called a siege. लेकिन क्या होता है कि शत्रु ने अब आकर नगर को यानी शहर को घेर लिया, ये है घेराबंदी। Now, the people from the inside of the city cannot access the harvest, cannot access the fields. इसकी वजह से जो नगर के अंदर में जो लोग हैं वे फसल तक जा नहीं सकते हैं, वे उस नगर से बाहर निकलकर अपने लिए चीजों का इंतजाम नहीं कर This सकते। was a man-made famine. You know, many people must have lost their businesses, their jobs, and all those things. It was a man-made famine by the enemy. और ये देख सकते हैं कि ये इंसानों के द्वारा बनाया हुआ अकाल था शत्रु के जरिए। और देखिए बहुत सारे लोग अपनी नौकरी गंवा बैठते हैं, अपने जीवन में बहुत सारी चीजों के वो अपने गंवा बैठते हैं और ये सब कुछ होता है शत्रु के जरिए। It was kind of a lockdown. ये एक
एक प्रकार का लॉकडाउन होता है, where the people were not doing anything or they could not do anything. जहां पर लोग कुछ कर नहीं रहे, या तो ऐसा कहें कि वे कुछ कर ही नहीं सकते। Some weeks back, कुछ हफ्तों पहले I had this dream. पासवान जी ने एक सपना देखा, The Spirit of God to share this dream with you. और देखिए पासवान जी ऐसा कहते हैं कि परमेश्वर के आत्मा की ओर से एक मुक्तता ऐसा देखते हैं कि आपके जीवन पर इस बातों को जाहिर कर सके। What we are seeing is a siege of the enemy against God's people. और देखिए जो कुछ भी हम देख रहे हैं, यह शत्रु की ओर से एक घेराबंदी है परमेश्वर के लोगों के खिलाफ में। It's the enemy is not directly attacking the people. शत्रु जो है सीधे तौर पर लोगों पर हमला तो नहीं कर रहा। Cities have been put under siege. Nations have been put under siege. And you see the enemy is not directly attacking the people, but you see people are losing their jobs and slowly things are crumbling down. You see, you have to understand it's a siege and the siege will be broken, says the Spirit of the Lord. और Hallelujah. देखिए शत्रु ने शहर के चारों ओर घेराबंदी कर दिया है, Yes. राष्ट्र के चारों ओर घेराबंदी कर दिया है। इसके परिणाम स्वरूप ऐसा हो रहा है कि लोग जो है अपनी चीजों को गंवा रहे हैं, अपनी नौकरियां गंवा रहे हैं, अपना व्यवसाय उनका ठप होता जा रहा है, और ये एक प्रकार की घेराबंदी जो शत्रु ने कर दिया है। लेकिन परमेश्वर का आत्मा ऐसा कहता है कि यह घेराबंदी जो है तोड़ी जाने वाली है। I sensed it in the Spirit. Listen to me. और सुनिए पासवान जी अपनी आत्मा में ऐसा आभास कर रहे हैं, This will happen in this month. और इस महीने में यह होगा। The trumpet will be blown. Boom! Something, I know, I heard a voice and the siege was broken. और तुरही जो है फूंकी जाएगी, ब्लो एकदम फूंकी जाएगी, और उसके बाद ऐसा होगा कि घेराबंदी तोड़ दी जाएगी। I didn't exactly understand this, but the Holy Spirit told me the siege will be broken. पूरी तरह से समझ तो नहीं पाए पासवान जी, लेकिन पवित्र आत्मा ने ऐसा कहा कि घेराबंदी जो है तोड़ दी जाएगी। Listen to the word of God very, very carefully. परमेश्वर के वचन को बड़े बहुत ही सावधानी तौर पे सुने। There is going to be a release in your life. Many homes, many families are going to be set free today. आपके जीवन में देखिए एक प्रकार का ऐसा छुटकारा आएगा, बहुत सारे परिवार, बहुत सारे घरों को छुटकारा मिलेगा आज। Let's go into verse 25. चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरे राजाओं की पुस्तक 6वां अध्याय उसके 25वें वचन। And there was a great famine in Samaria, and indeed they were besieged. और ऐसा लिखा है कि सामरिया में बड़ा अकाल पड़ा, और वे ऐसा हुआ कि वो घिर गया। You see, any famine that God's people are experiencing is not due to the lack of rain, because you see, since the day of Pentecost, it has already been raining. Come on. और देखिए कोई भी अकाल जिसे परमेश्वर के लोग अगर सहन कर रहे हैं, तो यह देखिए ऐसा नहीं कि बारिश की कमी का जैसे नहीं, पेंटिकॉस्ट के दिन से ही बारिश लगातार होती रहती है। God is faithful. परमेश्वर विश्वास योग्य The है। enemy tries to hinder you, disconnect you from your harvest, disconnect you from the things that God has prepared for you. Today, the siege will be broken. Somebody shout hallelujah. शत्रु कोशिश कर रहा है कि आपको आपकी फसल से अलग करके रखे। शत्रु कोशिश कर रहा है कि परमेश्वर के द्वारा दिया हुआ आपका विधान जो उससे आपको अलग रखे, लेकिन परमेश्वर कहता है कि ये घेराबंदी तोड़ी जाने वाली है। In the name of Jesus. यीशु के नाम में। Somebody say, I receive this word right now. चलिए कोई तो कहे मैं इस वचन को ग्रहण करता हूँ। You see, because of this famine, आप देखते हैं इस अकाल की वजह से a donkey's head was sold for 80 shekels of silver, और वचन में लिखा है एक गधे का सिर जो है चांदी के 80 टुकड़ों में बंटने लगा, and 1/4 of a cab of dove droppings for 5 shekels of silver. और आगे लिखा है और कब की चौथाई भर कबूतर की बीट जो है 5 टुकड़े चांदी तक बिकने लगी। I believe that in the word of God there are no unnecessary details. और हमें पूरा यकीन है कि परमेश्वर के वचन में कोई भी ऐसा जानकारी जो है अनचाही तौर पे नहीं है। Every word is for a purpose. There is a prophetic significance to it. और हर एक वचन जो है भविष्यवाणी के तौर पे है, हर एक वचन का हर एक शब्द का खास महत्व है। In other words, they were eating donkey's head. दूसरे शब्दों में कहा जाए तो वे गधे के सिर को खा रहे थे। Now in the donkey's head, first thing, please write this down if you can. A donkey's head has no real meat inside of it. और अगर आप जानना चाहते हैं ध्यान से मेहरबानी करके लिख लीजिए कि गधे के सिर में असलियत में ऐसा मांस जैसी कोई चीज नहीं होती। There's no real nutritional value. और उसमें पोषक तत्व जैसा कुछ होता नहीं है। So it was not beneficial to them physically also. इस वजह से देखिए शारीरिक तौर पर भी उनके लिए इसका कोई फायदा नहीं था। Secondly, दूसरी चीज, according to the book of Leviticus, लेवी व्यवस्था की पुस्तक के मुताबिक a Jew was not supposed to eat an unclean animal, and a donkey was an unclean animal. यहूदी लोग जो होते थे वे किसी भी अशुद्ध प्राणी को खा नहीं सकते थे, और गधा जो है उनके लिए अशुद्ध प्राणी कहलाता था। To a Jew, एक यहूदी के a लिए, donkey, it was not kosher. और देखिए गधा जो है वो are you कोशर getting नहीं, it? It was forbidden to eat that meat. और देखिए
उसका मांस उनके लिए खाने के लिए पूरी तरह मनाही थी, but they were eating it. लेकिन फिर भी वे खा रहे थे। It's a sign of rebellion. ये एक प्रकार का जिद्दीपन या बलवा का चिन्ह था। Please forgive me, a donkey is often a sign of stubbornness and rebellion. और एक गधा जो होता है अक्सर देखा जाए तो वो बलवा करने वाले या जिद्दीपन का एक प्रतीक है। God's word says, do not be like the horse and the mule, donkey. परमेश्वर का वचन ऐसा कहता है कि घोड़ों और गधों या खच्चरों के जैसा मत बनो। You are children. For a donkey, you have to beat the donkey and only the donkey will move. हम सभी प्रभु के बच्चे हैं, लेकिन गधे के लिए क्या होता है, उसे पीटना पड़ता है तभी वो आगे बढ़ता है। But we children of God, we don't have to be beaten or pushed or something. We have to hear the voice, just move ahead. लेकिन हम परमेश्वर के संतानों के लिए हमें पीटे जाने की जरूरत नहीं पड़ती, हम बस उसकी आवाज को सुन लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। The second thing was the waste, the excreta of a dove. दूसरी जो बात यहाँ पे लागू होती है वह है कबूतर की बर्बादी। You may not believe this, but they were actually eating it. आप विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन दरअसल वे इस चीज को खा रहे थे। See, it says the scripture. I'm not saying this. The scripture says this. हम नहीं कह रहे, लेकिन वचन में ये लिखा हुआ है। You see, a dove is supposed to be a clean animal. एक कबूतर को जो है देखिए एकदम शुद्ध जानवर या कहे पंछी कहलाता है। Noah released from the ark. Dove came back because it did not just settle on anything. It's a clean animal. अब देखते कि नूह ने अपने जहाज में से कबूतर को भेजा था बाहर, फिर उसके बाद कबूतर हर जगह उड़ते हुए फिर वापस जहाज में आ गया, क्योंकि वो किसी अशुद्ध वस्तु पर बैठ नहीं सकता था। इसलिए शुद्ध पंछी है वो। It would not just settle on any rotting carcass. It is a clean animal, so it came back to Noah. और देखिए वो किसी भी सड़ी गली लाश पर कबूतर बैठता नहीं है, क्योंकि वो एक शुद्ध पंछी है, इसी वजह से वो वापस नूह के पास जहाज में लौट आया। It's very interesting. बहुत ही दिलचस्प है ये। They were eating the waste of a dove. It is symbolic of past experiences. और देखिए वे कबूतर के बीट को जो वो खा रहे थे, ये इस बात का प्रतीक था कि उनके अतीत में जो उनको अनुभव मिला What था, the dove had eaten, जो कबूतर खाए गए थे, that it was dropping out, you know, अब देखिए वो बाहर उधर पड़ रहा था and they were feasting on it. और वे उसे खा रहे थे। So in other words, symbolically, if you see in the spiritual realm, Samaria was feasting on the past. दूसरे शब्दों में कहें तो सामरिया जो है अतीत की चीजों में वो वहां पर जश्न मना रहे थे। Have you heard people boasting? क्या आपने सुना है लोगों को घमंड करते हुए या डिग मारते Oh, हुए? this is nothing. I used to pray once upon a time 3 hours. ओ ये तो कुछ भी नहीं है, एक ऐसा समय भी था जब मैं 3 घंटे प्रार्थना किया करता This था। is nothing. ये तो कुछ नहीं I है, used to read 7 chapters a मैं तो day. 7 अध्याय पढ़ लिया करता This is था। nothing. ये तो कुछ भी नहीं I है। used to fast 21 days flat. और मैं तो सीधे 21 दिनों का उपवास किया करता था। And you hear these boastings. और ऐसे डिंग सुनकर Some of the people who are just starting, they say, my goodness. और कुछ लोग जो अपने प्रार्थना या उपवास को बस शुरू ही कर रहे होते हैं, वो कहने लगते अरे बाप रे। Don't get disturbed. I want to ask the people, don't boast about your past, what you used to do. Where are you now? और परेशान मत होइए, अक्सर लोगों से कहते रहते हैं पासवान जी कि जो तुम अतीत में बीते समय में किया करते थे उसके बारे में डिंग मत मारो, अभी तुम क्या कर रहे हैं ये What बताओ। about now? अभी क्या हो रहा है? How many minutes, hours you're praying? Now, अभी कितने now. मिनट कितने घंटे अब प्रार्थना तुम करते हो? अभी What about the word? वचन के बारे में क्या? So 2 things you see. तो 2 चीजें आप देखते God हैं। was showing that their stubbornness and rebellion, परमेश्वर उनके जिद और बलवापन को दिखा रहा है। they were in the past. वे अतीत के समय में थे Stubbornness, rebellion, refusing to move ahead. और देखिए अतीत में वे पूरी से जिद्दी थे, बलवा करते थे और आगे बढ़ने के लिए वो ठुकरा देते थे। And then they were eating the droppings of a dove. In other words, they were satisfied with their past experiences. They were satisfied with their past anointing, their past glory. और देखिए फिर उसके बाद कबूतर की बीट वो खा रहे थे, यानी कि जो अतीत में उनको Yes. मिले हुए जो अभिषेक था, अतीत में जो मिला हुआ उनके ऊपर महिमा का जो बादल मरा था, बस उसी में वो संतुष्ट थे। I believe this is the 2 things that are hindering people from coming out of the famine. और हमें पूरा यकीन है कि ये वो 2 चीजें हैं जो लोगों को रोकती है उस अकाल से बाहर आने से। Our stubbornness and rebellion. हमारा जिद्दीपन, हमारा बलवा करना, What God says, don't do, don't eat, don't drink. We are doing that. और जो परमेश्वर ने कहा कि ये मत खाओ, ये मत पियो, बस वे वही कर रहे थे। Don't act in a certain way. No, we are going to do it that way. इस तरह से बर्ताव मत करो, नहीं, हम तो इसी तरह से बर्ताव करेंगे। Secondly, दूसरी चीज, in our spiritual walk with God, परमेश्वर के संग हमारे आत्मिक चाल में we are still where we were. हम वहीं पर ठहरे हुए जहां कहीं भी हम हुआ करते। There's no change. कोई बदलावट नहीं God दिखा। is speaking to you. परमेश्वर आपसे बोल रहा है। Listen carefully, my सुनिए बड़े friend. ध्यान से। After this message, many of you will receive it, what I'm इस saying. संदेश के बाद
जो आप में से बहुत सारे लोग जो ग्रहण करेंगे। You know, I know when it's a prophetic message, I know it. God is speaking to you. और पासवा जी जानते भविष्यवाणी का संदेश कब होता है? परमेश्वर आपसे बात कर The रहा है। siege over your life will be broken in Jesus' name. आपकी जिंदगी के ऊपर जो घेराबंदी शत्रु ने कर रखी थी वो टूटने जा रहा है यीशु के I नाम में। don't care what you're going through. इससे फर्क नहीं पड़ता किस दौर से आप जा रहे हैं। Mark my words. देख लीजिएगा 3 days. 3 दिन में You obey this word from the Lord. The siege will be lifted off in the name of Jesus. प्रभु की ओर से आए इस वचन का आप पालन करेंगे तो ऐसा घेराबंदी आप पर से उठा दिया जाएगा यीशु के नाम You में। see, God always gave His people fresh manna. It's always rima. Rima meaning the now word of God. Always God wants you to move on into a fresh experience with Him. Come on, somebody. देखिए परमेश्वर हमेशा अपने लोगों को ताजा मन्ना ही दिया करता था। ताजा मन्ना यानी जो है परमेश्वर का रेमा वचन मतलब अभी के लिए परमेश्वर का समय। परमेश्वर हमेशा कहता है कि मेरे बच्चों आगे बढ़ते रहो, आगे बढ़ते, यही मत रुके रहो, आगे बढ़ते रहो। Have you been stubborn in certain areas? क्या आप कुछ क्षेत्रों में जिद्दी हैं, बलवा करते हैं? Then say, Lord, तो आप कहें forgive प्रभु me. मुझे क्षमा कर। Have you been on your same level spiritually? क्या आप अपने आत्मिक स्तर में वहीं पर अटके पड़े हैं? Then today you need to grow. तो आज आपको बढ़ने की जरूरत है। Jesus told His disciples, hey guys, let us go deeper. यीशु ने अपने Come चेलों से on. कहा कि चलो हम और गहराई में जाएंगे। Somebody shout higher. चले कोई तो चिल्लाए और Higher. ऊंचा। We go to the next chapter, that is 2 Kings chapter 7 verse 1 now. अब हम अगले अध्याय में जाएंगे। दूसरे राजाओं की पुस्तक 7वां अध्याय उसका पहला वचन। See what it says. देखिए वचन क्या Then कहता है। Elisha the prophet said, hear the word of the Lord. तब भविष्यवक्ता एलीशा ने कहा प्रभु यहोवा का वचन सुनो। Thus says the Lord, tomorrow about this time a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria. यहोवा यो कहता है कल इसी समय सामरिया के फाटक में सा भर मैदा 1 शेकेल में और 2 सा जो भी 1 शेकेल में बिकेगा। You see, Elisha, आप देखते एलीशा he didn't declare what he saw, he declared what he wanted to see. Come on. देखिए जो उसे दिखाई दे रहा था उसने उसकी घोषणा नहीं की, लेकिन जो वो देखना चाहता था उसकी घोषणा उसने की। Many times we are speaking and declaring what we see instead of what we want to see. और देखिए बहुत बार क्या होता है कि हम वही घोषणा करते हैं जो कि हमें दिखाई दे रहा होता है, वो नहीं जो हम देखना चाहते हैं। What you are seeing is famine, what you are seeing is lockdown, but can you open your mouth, put that word of God in your mouth and speak it out, what you want to see. Come on somebody, जो hallelujah. आपको दिखाई दे रहा है वो सब प्रकार से देखिए लॉकडाउन पड़ा हुआ है, सब प्रकार की तंगी है, लेकिन आपको क्या कहना है? आपको अपना मुंह खोल के जो सकारात्मक बातें बोलनी है। When you look at the report, it says that you're never going to conceive. देखिए जब आप अपना रिपोर्ट देखते हैं तो उसमें आपको दिखाई पड़ता है कि आप कभी गर्भवती नहीं हो पाएंगे, अकाल है, बांझपन का। You look at the report and say, I will be the mother of a child soon in Jesus' name. Come on, somebody. लेकिन आपको उस रिपोर्ट को देखकर कहना है कि मैं बच्चे की मां You are बनने वाली speaking बहुत the जल्दी। word because God says there will be none barren among my people. Can you speak the word? क्योंकि Hallelujah. परमेश्वर ऐसा कहता है कि मेरे लोगों में से कोई भी बांझ नहीं रहेगा। You आप are वचन बोल praying रहे for हैं। admissions. आप दाखिला के लिए प्रार्थना कर रहे You हैं। should say, gates are opening to me because the Lord has decreed it. Hallelujah. आपको ये कहना चाहिए कि Yes. मेरे लिए फाटक खुल रहे हैं क्योंकि प्रभु ने इस बात की घोषणा की My है। children shall be known in the city gates. Parents, speak it. You see, you're talking about admission, but you are prophesying grace, favor upon your children. Speak it, speak it, speak it. Hallelujah. और देखिए आपको कहना है कि मेरे बच्चों को नगर के फाटक पर पहचाना All the जाएगा। children, देखिए young आपको people say चाहिए it. तो दाखिला, लेकिन आप वचन की घोषणा कर रहे हैं। बस आपको बोलते रहना है, बोलते रहना है, बोलते रहना है, सभी बच्चों You को बोलते need रहना to है। speak what you want to see rather than what you are seeing. Hallelujah. जो आपको दिखाई दे रहा है वो नहीं, लेकिन इसके बावजूद जो आप देखना चाहते हैं वो आपको बोलना है। When you see in the natural, you're not having a job, you don't see any changes, but you open your mouth and speak it. I will have a job that will be a blessing not only to me but to the people around me. Can you speak it, my brother? Come on, somebody, speak it. देखिए जब Hallelujah. आप स्वाभाविकता में देखते हैं तो आपको ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पास नौकरी नहीं है, जो कुछ भी आपके पास है वो घटता जा रहा है, लेकिन आपको अपना मुंह खोल के कहना है कि परमेश्वर मुझे नौकरी देने जा रहा है और मेरे आसपास के सभी लोगों के लिए परमेश्वर मुझे आशीष बनाएगा। आपको ऐसे बोलते You रहना are है। waiting for a prophet to speak over you, and that's good, okay? Praise God for all the mighty men of God. और देखिए आप Yes. इंतजार में रुके हैं कि कोई भविष्यवक्ता आपके ऊपर भविष्यवाणी करेगा, ये अच्छी बात है, परमेश्वर के सभी सेवकों के। But do you know God has given you the anointing, the power, so that you can be the prophet of your own destiny? Come on, लेकिन क्या आप जानते हैं परमेश्वर ने आपको अभिषेक और सामर्थ्य दे This रखा is है ताकि powerful. आप खुद अपने दैवीय विधान के भविष्यवक्ता बन सके। Look at your business. अपने व्यवसाय की ओर Look देखें, at your visiting card अपने विजिटिंग कार्ड and को say, देखें my business और कहना है आपको मेरा व्यवसाय prospering. समृद्ध हो I रहा see है clients coming. और क्लाइंट आ रहे हैं। Speak it, speak it, speak it. बोलते रहिए, बोलते रहिए, बोलते In रहिए the name of यीशु Jesus. के नाम में।
even during this telecast, और इस टेलीकास्ट के दौरान even after this इस telecast, टेलीकास्ट के बाद भी in the night, रात में keep a certain time to speak like that. और कुछ समय ऐसा तय करें कि आप बोलेंगे इस तरह You से। are going to call it the prophetic time. आप उसे नाम देंगे भविष्यवाणी का सत्र। It's your prophetic time. यह आपके भविष्यवाणी का सत्र। You are God's appointed person for this time. Come on. You will speak. You will lay hands on your children and say, my children, my goodness, they are going to prosper. They're going to go to high places. They're going to go to be a blessing. Can you say that? Can you say that? आप परमेश्वर की ओर से बनाए हुए भविष्यवक्ता हैं। आप अपने बच्चों पर हाथ रखिए और उनके ऊपर भविष्यवाणी कर रहे हैं। आपको बोलना है कि मेरे बच्चे समृद्ध होंगे, मेरे बच्चे आगे बढ़ेंगे। ये सब आपको बोलते रहना है। क्या बोलेंगे? You know how God functions? आप जानते हैं परमेश्वर कैसे काम करता Can I है? show it to you? क्या आपको दिखा सकते हैं? God functions exactly like this. परमेश्वर इसी तरीके से काम करता And है। Elisha probably looked at the Lord and says, okay, fine. What I see is famine. But he says, tomorrow, this is going to happen. There's not going to be a famine. And I want to tell you, you start prospering. My company there's not going to be a lockdown. My company will not retrench people because God is involved in this place. Oh, glory to Jesus. It will happen. Start speaking. Hallelujah. और देखिए परमेश्वर भी इसी तरीके से काम करता है। और एलिशा ने कहा कि ठीक है परमेश्वर इस तरह से काम करता है तो मैं भी इसी तरीके से काम करूंगा। उसने कहा कि कल इसी समय अनाज जो है एकदम सस्ता हो जाएगा। और वैसा बोलने लगा अगर आप चाहते हैं परमेश्वर की इस प्रकार की चीजों को देखने के लिए तो आप भी अपना मुंह खोल के बोले कि मेरा कंपनी जो है इस लॉकडाउन में बंद नहीं होगा, मेरे कंपनी में से लोगों को निकाला नहीं जाएगा, मेरी कंपनी समृद्ध होगी। आपको बोलते रहना है। Don't agree with what the news media says. Oh, people are going to lose their job. Don't agree with every negativity that you hear. Don't speak what they speak. You speak what you want to see. You speak what the word says. Come on. और देखिए जो मीडिया आपको बता रहा है उसके साथ जो नकारात्मक बातें जो फैलाई जा रही है उसके साथ आप सहमत मत होइए, लेकिन आप अपना मुंह खोल के वो बोले जो वचन कहता है। If you don't know how to do it, go to the Noah app. There are daily confessions. You need to put those confessions in your mouth. Speak it, speak it, speak it. Come on. अगर आप नहीं जानते क्या आपको बोलना है तो नोआ ऐप पर जाएं, वहां पर दैनिक अंगीकार वहां पे लिखा हुआ है कि आपको क्या बोलते रहना है। बस उस दैनिक अंगीकार को लीजिए और बोलते रहें, बोलते रहें, बोलते रहें। Let me show you how God speaks. चलिए आपको बताने दीजिए परमेश्वर कैसे बोलता है। Go to Romans 4 and verse 17. और चलिए निकालें रोमियो की पत्री 4 अध्याय 17 वचन। See what it says. देखिए वचन क्या कहता है। God who gives life to the dead and calls those things which do not exist as if they did. Come on. देखिए वचन में ऐसा लिखा है कि वो परमेश्वर जो मरे हुओं को जिलाता है और जो बातें अस्तित्व में है ही नहीं उनका नाम ऐसे लेता है कि मानो वे हैं। Hello. The things are not there. और वो चीजें अस्तित्व में है And ही he नहीं speaks as if they are there. और वो ऐसे बोलता है जैसे कि वो है। You open your mouth and say, I shall have an abundance. और Hallelujah. आप अपना मुंह खोल के बोले कि मेरे पास बहुतायत में होगा। Keep your hand in your purse. Keep your hand on your whatever credit cards and say, by this time, next 2-3 months, whatever, as your faith decrease, you should say, my debt will be cancelled. And you should say, I shall never be under debt because the Lord is my provider. Start speaking like that. और देखिए आप अपने बटुए को लीजिए, अपना क्रेडिट कार्ड लीजिए और उस पर आपको ऐलान करना है कि इसी समय, ठीक इसी समय पर अगले 2-3 महीनों में जैसे आपका विश्वास आपके अंदर उत्तेजित करता है वैसा आपको बोलना है कि मैं अपने कर्ज से पूरी तरह से मुक्त हो जाऊंगा। Somebody is receiving it right क्योंकि now. परमेश्वर ने ऐसा कहा Somebody is है। कोई तो receiving ग्रहण it करे right इस now. वक्त। Hallelujah. Hallelujah. Let the devil cry. Somebody say hallelujah. चलिए शैतान को रोने दीजिए, कोई चिल्लाए हालेलुया। What you are doing by speaking, I'll show. बोलकर ये क्या कर रहे हैं? There is faith inside of you. आपके अंदर देखिए विश्वास है। You are giving voice to your faith. आप उस विश्वास को एक आवाज दे रहे You are हैं। giving a sound to your faith. आप अपने विश्वास को एक गूंज यानी आवाज दे रहे हैं। Hallelujah. बोले हालेलुया। You see, everybody has a voice. देखिए हर किसी के पास आवाज But है, what is the amplifier doing? लेकिन एम्पलीफायर कर क्या रहा है? It basically gives sound to your voice. ये अक्सर क्या करता है कि आपकी आवाज को एक शोर, गूंजने वाला शोर देता है। Hello, are you with me right now? क्या साथ में है इस वक्त? Your mouth आपका मुंह is an amplifier ये एक एम्पलीफायर है of your faith. आपके विश्वास। You have faith. आपके पास है विश्वास। Don't say you don't have faith. You have faith. That's why you're watching this broadcast. ऐसा मत बोलिए आपके पास विश्वास नहीं, आपके पास विश्वास है, इसी वजह से तो आप I देख रहे हैं want इस to broadcast को। encourage everybody. हर एक का हौसला बढ़ाना Don't चाहते say हैं। my faith is weak. और ऐसा मत बोलिए मेरा विश्वास कमजोर हो गया है। No, your faith is not weak. नहीं, आपका विश्वास कमजोर नहीं Your पड़ा है। faith needs vitamins. Come on. आपके विश्वास को बस विटामिन की जरूरत है। Your voice will give. How do you build that? How do you give sound to your faith? Speak it out. और Hallelujah. कैसे आप उस विश्वास को और मजबूत बनाते बोलना शुरू करें। Somebody shout hallelujah. कोई तो चिल्लाए हालेलुया। In the name of Jesus. यीशु के नाम Lift में। your hands and say, I will have abundance. अपने हाथ Hallelujah. लगा बोलिए मेरे पास बहुतायत होगा। There shall be no lack in my life. मेरे जीवन में कोई कमी घटी नहीं God होगी। is my Jehovah Jireh. परमेश्वर मेरा यहोवा ही I है। shall walk in good health. मैं अच्छे स्वास्थ्य में चलूंगा। Ikapasokobo. आया मासो। Are you listening right now? आप सुन रहे हैं इस Because he is my Jehovah Rofeka. क्योंकि Hallelujah.
वही मेरा यहोवा By राफा his है, wounds I'm healed. उसके घाव के द्वारा मैं I चंगा shall हुआ। live to see my grandchildren. मैं जीऊंगा अपने नाती पोतों को देखने I की shall तक। leave an inheritance to my children and their children. Hey, come on. मैं अपने बच्चों Yes. और उनके बच्चों अपने नाती पोतों के लिए विरासत छोड़ In the जाऊंगा। natural, स्वाभाविकता you में don't have money for the bus today. आपके पास आज बस में सफर करने के But लिए what are पैसे you prophesying? लेकिन आप क्या भविष्यवाणी You कर are रहे हैं? saying, I leave inheritance for my children and their children also. That's what the word says. Speak it out. आप भविष्यवाणी करके ऐसा बोल रहे हैं कि मैं अपने बच्चों और बच्चों के बच्चों यानी आपके नाती पोतों के लिए भी विरासत छोड़ के जाएंगे। वचन में लिखा है You ऐसा। look in the mirror आप आईने में देखते and you say, who will get married to me? और आप कहते ओह मेरे से कौन शादी करेगा? But the word of God says, लेकिन परमेश्वर का वचन He कहता है, gives a partner for everyone. Hey, हर एक को जोड़ीदार देता है। Say it. बोलिए। The Lord has prepared a good partner for me. और आपको Hallelujah. कहना है कि परमेश्वर ने मेरे लिए अच्छे साथी अच्छे जोड़ीदार को Very तैयार soon करके I'm रखा going to है। get married. बहुत जल्द मेरी शादी होने जा This रही है। year I will be with my partner. इसी साल में मैं अपने जोड़ीदार पे शादी के साथ My होऊंगा। wedding will glorify God. Hey, मेरी शादी परमेश्वर को my महिमा लाएगी। marriage will bring honor to God. मेरा विवाह से Say- परमेश्वर को महिमा लाएगा। In the natural, स्वाभाविकता में your partner has sent you a divorce letter. आपका साथी आपका No. जोड़ीदार जो है वो आपको तलाक के कागजात भेजता It है। is changing. लेकिन ये बदल रहा है। It depends on how much you give voiced sound to your faith. ये इस पर निर्भर है कि आप अपने विश्वास को कितनी आवाज देते हैं। I'm telling you, मैं आपसे कह रहा हूँ how much sound can you give to your faith? कितना ज्यादा आवाज आप अपने विश्वास को दे सकते हैं। Today somebody is receiving this word. आज कोई इस वचन को ग्रहण कर।